Hello and welcome. My name is Ashna Lidder and you're watching Mojo Story. After the untimely demise of Tata chairperson Cyrus Mistry and his co-passenger Jahangir Pandole, yesterday Nitin Gadkari has announced a challan for the back seat belt. In an interview with the Business Standard on Tuesday, the minister said that if a backseat passenger is not wearing their seat belt, the car's sirens will ring. And if they are caught not wearing the belt, they will be fined. The CMVR rules of India state under Rule 138(3) that if you are not wearing your seatbelt, you can attract a fine of up to ₹1,000. So today we are here to know what the common man feels about this rule. We will know how much it has affected the psyche of people. फ्रंट में तो मानते हैं जैसे बबलिंग होती है, अब कोई जैसे इंसिडेंट होता है तो इसके ब्याह पे नया कानून बन के आ जाता है इंडिया। एक एक्सीडेंट के रूप में नया कानून बन के खड़ा हो जाता है, तो ये सही नहीं है। तो इसके लिए सोचना, ये तो बर्डन पड़ता है ना, ओनर के ऊपर बर्डन है। अब जो है सीट बेल्टों की लूट मचेगी, कई गाड़ियों में सिस्टम में नहीं है, तो लूट मचेगी, ब्लैकमेलिंग होगी, सीट बेल्ट होगी, करप्शन तो होगा ही होगा उसमें। करप्शन तो जो भी मतलब सिस्टम है हमारा, जो भी एडमिनिस्ट्रेशन है, उसको तो बहाना मिलना चाहिए, तो उसके ऊपर तो करप्शन ही बढ़ेगा। टाइम देना चाहिए। हम कह रहे हैं ना कि एकदम 4 दिन पहले एक्सीडेंट हुआ और उसी दिन अगले नेक्स्ट डे जो है कानून बना के खड़ा कर दिया, तो मैं कह रहा हूँ कि टाइम देना चाहिए। जिन गाड़ियों में नहीं है उनको अनाउंस करना चाहिए गवर्नमेंट को। मेरे हिसाब से तो गलत ही है, बीजेपी तो सारा काम गलत ही कर रही है। पुलिस मैडम बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि अब अभी कैमरे का अच्छा स्वभाव चल रहा था कि भाई रेड लाइट पे कैमरा, तो बंदे अपने अच्छे चल रहे थे, लेकिन अब पुलिस को गाड़ी में घूम घूम के चेक करना पड़ा है किसने सीट बेल्ट लगाया किसने लगाया, तो पुलिस के लिए भी एक बड़ी चुनौती हो गई है। जो ट्रैफिक पुलिस उससे देखेंगे तो उनको कमाने के लिए और लोगों को ब्लैकमेल करने के लिए एक आदमी और ट्रैफिक पुलिस के लिए पीछे वाला को करना, जज करना थोड़ा मुश्किल काम है, लेकिन फिर भी उनका तो मोडस ऑपरेंडी ये रहता है कि कैसे पकड़ें और कैसे लोगों को हम पैसा कमाने के लिए करें। करप्शन इसमें बढ़ सकती है ऑफ कोर्स। आपको बैक सीट बेल्ट वाले रूल के बारे में क्या लगता है सर? गलत है बहुत। जैसा है, जो पीछे बैठा होना चाहिए उसकी सेफ्टी के लिए भी जरूरी है सीट बेल्ट। अगर सेफ्टी के हिसाब से देखें तो ठीक है, बाकी लोगों के हैबिट में नहीं है, पहले बोला था मैंने, तो टाइम लगेगा। और ये जो बोल रहे हैं कि 1,000 रुपए तक चालान काट रहे हैं, वो सच है? हाँ, 1,000 रुपए तक अभी हुआ नहीं है, होगा। I think it should be, it is on your own safety. So one should, I mean, this rule should be made mandatory. The police will do as per what they do right now, right? I mean, if somebody is not wearing a seat belt, there's a challan that they do. But do you think it will lead to more corruption? No, I don't think so. These days, I think policemen are also fine. So you're happy with the rule? Yes. पहनना चाहिए, जरूर पहनना चाहिए, लेकिन ये कि पहले आगे वालों में ज्यादा अवेयरनेस होनी चाहिए, तब पर साइरस मिस्त्री की जो डेथ हुई है वो पीछे ही बैठे थे। मैडम देखो, वो तो 1-2% हो जाता है, लेकिन मोस्टली आगे वाला सेफ है सबसे ज्यादा, पीछे वाला तो अपना सेफ ही है। तो आपको क्या लगता है कि ये जो पीछे वालों को चालान कट रही है वो सही है? अगर पीछे वालों को क्यों चालान का मतलब है, आगे वालों को अवेयरनेस होना चाहिए। ऑब्वियसली हो सकता है ये चीज भी, देखिए, लेकिन ये है कि पीछे वालों से क्या है, और मुद्दों पे काम नहीं करना, इन मुद्दों पे काम बस फालतू के काम है तो सारे। Look, the car does not matter, or the vehicle or the brand does not matter. It is a matter of the safety, and for this I think the back seat passengers should wear a seat belt. नहीं, 1,000 रुपीज़ की चालान वो थोड़ा ज़्यादा है, इसलिए ज़्यादा है कि पहले लोगों को आप अवेयर करो, बट हाँ वो रूल अच्छा है, होना चाहिए। चालान कटना सही है, बट क्योंकि बिना चालान के लोगों को वो अवेयरनेस नहीं आती है, लोगों को लगता नहीं है कि वो चीज़ कंपलसरी है, बट 1,000 मेरे हिसाब से ज़्यादा है। पुलिस तो हैंडल कर सकती है, बाकी सारी चीज़ों के लिए अगर चालान है तो वो करती है हैंडल। बट डू यू थिंक इट विल इंक्रीज करप्शन? वो तो होगा। Well, for safety purpose, I don't think it's wrong, because till we don't follow that, it won't be our, like, people who are traveling. So you think people will only be careful if a challan is being fined? Well, that's what the rule is. Yes. Because without that, nobody listens. Well, actually, it's a big safety hazard, and especially with kids, I think it's important that we wear seatbelts in the backseat. I don't know, actually, but they're being quite strict at the moment with the other rules, and everyone is following the rules because the challans are so high. I mean, I'm worried about crossing a traffic light because I know the challan is 5,000 rupees. I can't pay that kind of challan, so I'm very, very careful. You know, so I think it's being handled well. I think so.
It's great to see you here. Thank you for watching our work. If you haven't subscribed yet, don't forget to click the bell icon and subscribe to Mojo Story and support independent, robust journalism.